राम राम सर। राम राम सर राम कई राम नाम है ब्रो? शेरा राम जी दत्तरवाल कुर्ची कुर्सी हो कुर्सी में खड़ो गया आरएल बिरमोल कुर्ची में हनुमान जी बेणीवाल 2008 लेपर और आज तक एक ही समान माहौल है और जोरदार ज़्यादा वोटा जीती हनुमान जी बेणीवाल कुर्ची यहीं विधानसभा के अवसर क्षेत्र हाँ लाल 4.5 साल में खड़ो करियो काम बहुत अच्छो विकास नारायण जी बेणीवाल ने करायो और राजस्थान विधानसभा में आम आदमी गरीब री आवाज़ उठाने और हमेशा प्रयास करियो। राम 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 सर। आप रो कुर्सी है हाँ कुर्सी है। हाँ खड़ो कहीं मॉल हनुमान जी माहौल जोरदार है हनुमान जी रो कुर्सी रमायने और ज़्यादा वोटों जीती और कुर्सी रमायने हनुमान सागर जीएस है जगह हनुमान जी पास करवायो और जीएस आज दिन पर तैयार है कंप्लीट है। हाँ मतलब हनुमान जी रो पलड़ो भारी लागे कुर्सी में हनुमान जी रो पलड़ो भारी है क्यों सर विधानसभा क्षेत्र में कुर्सी तो टोटल कितना वोट है? थोड़ी देर टोटल वोट 4,500 है। आप रो सुरेंद्र है। हाँ क्यों काम 5 लो हाँ सर इस्लाम खड़ो कहीं हनुमान जी 5 ला मॉल हनुमान जी रहे और रही कौन। कई लोग कहे कि हनुमान जी युवा बिगाड़ दिया। युवा ध्यान है हनुमान जी आएगा नहीं तो राजस्थान क्राइम फ्री है हनुमान जी है और कहीं है कौन अटक। हाँ धन्यवाद।